Very good afternoon to all of you. Today we are going to discuss about evolution of public administration as a discipline. So far, we used to study evolution of public administration only in these seven stages, and there was no such classification which I have done here. Evolution of public administration before COVID and evolution of public administration after COVID. So pre-COVID development and post-COVID development. Now we can divide the evolution of public administration in two broad phases. The first phase is pre-COVID period and the second phase is post-COVID period. And the first phase, that is pre-COVID, this development can be seen in the form of seven stages. 1887 to 1926, the first stage, 1927 to 1937, second stage, 1938 to 1948, third stage, 1949 to 1968, fourth stage, 1991 to 2019, fifth stage, 1969 to 1990, sixth stage, and 1991 to 2019, seventh stage. And then comes the post-COVID period. And the post-COVID period, 2020 onwards, there are very two important reports, Oklahoma University report and Homeland Department report. Likewise, in India, development of public administration in the pre-COVID period is Lucknow University and afterwards, and in the post-COVID period, survey of IAS officers conducted by Center for Policy Research, CPR. So, agar hum dekhe, to abhi tak hum 2020 tak, लोक प्रशासन का विकास ऐसे हुआ एक विषय के रूप में जब वो पढ़ाते थे तो केवल ये सात चरण होते थे कोविड के पहले और कोविड के बाद इस तरह से हमने लोक प्रशासन का वर्गीकरण नहीं किया था लेकिन कोविड महामारी ने जिस तरह से सारी दुनिया को अंतर्राष्ट्रीय लोक प्रशासन को प्रभावित किया विश्व के हर देश की सरकार और लोक प्रशासन को प्रभावित किया तो अब हमें उसके व्यापक प्रभाव को देखते हुए लोक प्रशासन का विषयगत विकास इस तरह से हुआ है उसे दो बड़े हिस्सों में बांटना पड़ेगा पहला कोविड के पहले का विकास और दूसरा कोविड के बाद का विकास तो कोविड के पहले का जो विकास हुआ है उसको सात चरणों में देखा जा सकता पहला चरण है 1887 से 1926 दूसरा चरण 1927 से 1937 तीसरा चरण 1938 से 1948 चौथा चरण 1949 से 1968 पांचवा 1991 से 2019 छठा 1969 से 1990 और सातवां 1991 से 2019 और फिर कोविड के बाद का समय 2020 से आगे उसमें दो महत्वपूर्ण रिपोर्ट है जिनके बारे में हमें जानना होगा एक ओक्लाहोमा विश्वविद्यालय रिपोर्ट और दूसरी होमलैंड डिपार्टमेंट रिपोर्ट और भारत के संदर्भ में अगर बात करेंगे तो भारत के संदर्भ में लोक प्रशासन का विषयगत विकास लखनऊ विश्वविद्यालय से होकर के आगे कैसे बढ़ा ये देखेंगे और कोविड के बाद आईएएस अधिकारियों का एक सर्वेक्षण कराया गया सेंटर फॉर पॉलिसी रिसर्च ने उसके बारे में जानेंगे तो जैसा कि मैंने आपको पहले भी कहा था एक कार्य के रूप में एक प्रक्रिया के रूप में तो लोक प्रशासन उतना ही पुराना है जितना मानव सभ्यता का इतिहास है लेकिन एक अध्ययन के विषय के रूप में पहली बार ये जून 1887 में वुड्रो विल्सन के 26 पन्ने के निबंध से शुरू होता है जिसके बारे में मैं पहले आपको बता चुका हूं सो फार द प्रोसेस ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन इज कंसर्न्ड द इंस्टीट्यूशन ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन इज कंसर्न्ड द फंक्शन ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन इज कंसर्न्ड इट एग्जिस्टेड इन ह्यूमन सोसाइटी सिंस द टाइम इमेमोरियल बट एज अ डिसिप्लिन ऑफ स्टडी इट बिकेम अ पार्ट ऑफ आवर क्यूरिकुलम एंड सिलेबस ऑलमोस्ट इन द later half of 19th century, beginning from June 1887, when the 26-page essay was written by Woodrow Wilson, the study of administration, which we have already discussed earlier. So from June 1887 to 2019, public administration has gone through seven stages of development. That is the pre-COVID period. And in India, public administration as a field of study
as a discipline. It began for the first time in Lucknow University, and from Lucknow University then to other universities, it spread over a period of time. So this is how the pre-COVID development of public administration can be seen in the form of a discipline, as a study, as a medium study and research. And 2019, when for the first time the COVID pandemic was reported, and is widely believed that it spread from Wuhan, and soon the entire world was engulfed by this pandemic. So there are many studies on it, that how it has impacted public administration. So we will take one by one. Ek ek karke hum isko padhenge. जानने की कोशिश करेंगे कि कैसे पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का एक सब्जेक्ट के रूप में ग्रोथ हुई, डेवलपमेंट हुआ, इवोल्यूशन. तो आप कुछ पॉइंट्स लें. देयर आर मेनी स्कॉलर्स हु डिफाइन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन. देयर आर मेनी स्कॉलर्स हु डिफाइन evolution of public administration in their own ways, such as Nicholas Henry, five paradigms, such as Nicholas Henry, five paradigms. लोक प्रशासन के कई विचारक हैं जिन्होंने इस विषय का विकास अपने अपने तरह से प्रस्तुत किया, जिन्होंने इस विषय का विकास अपने अपने तरह से प्रस्तुत किया है, जैसे कि निकोलस हेनरी, पांच पैराडाइम्स. निकोलस हेनरी, पांच पैराडाइम्स, आएंगे उस पर, बताएंगे आप. निकोलस हेनरी, फाइव पैराडाइम्स, पांच पैराडाइम्स या आयाम. एंड सेकेंड स्कॉलर इज रॉबर्ट टी गोलंबियूस्की. रॉबर्ट टी गोलंबियूस्की, रॉबर्ट टी गोलंबियूस्की, रॉबर्ट टी गोलंबियूस्की, हु डिफाइंड द डेवलपमेंट ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन इनटू फोर फेजेस. हु डिफाइंड द डेवलपमेंट ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन इनटू फोर फेजेस, जिन्होंने लोक प्रशासन के विकास को चार फेजेस या चरणों में व्यक्त किया. चार चरणों में व्यक्त किया है, उस पर भी आएंगे. बट द मोस्ट एंड वाइडली एक्सेप्टेड evolution of public administration, but the most and the widely accepted evolution of public administration is given in seven stages, is given in seven stages in the pre-COVID era. Seven stages in the pre-COVID era. किंतु कोविड महामारी के पहले लोक प्रशासन के विषयगत विकास को
सात चरणों में बांटा जा सकता है, सात चरणों में बांटा जा सकता है। फर्स्ट स्टेज प्रथम चरण 1887 to 1926, 1887 to 1926 से 1926, द एज ऑफ इंसेप्शन, स्थापना का काल, सेकेंड स्टेज द्वितीय चरण 1927 to 1937, द गोल्डन एज ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, लोक प्रशासन का स्वर्णिम युग। थर्ड स्टेज तृतीय चरण 1938 to 1948, द बिगनिंग ऑफ प्रॉब्लम्स इन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, लोक प्रशासन में समस्याओं का प्रारंभ। फोर्थ स्टेज चतुर्थ चरण 1949 to 1968, द डीपनिंग ऑफ क्राइसिस इन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, लोक प्रशासन में संकट का घनीभूत होना 1969 to 1990, द एज ऑफ न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, नवीन लोक प्रशासन का युग 1991 to 2019, द एज ऑफ न्यू पब्लिक मैनेजमेंट, नवलोक प्रबंधन का युग। आफ्टर 2019, 2019 के बाद द कोविड पैंडेमिक एंगल्फ्ड द एंटायर वर्ल्ड। कोविड महामारी ने समूचे विश्व को निगल लिया, विच हैड इट्स ह्यूज इंपैक्ट ऑन द एंटायर स्ट्रक्चर एंड फंक्शन ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, जिसका लोक प्रशासन की संरचना और कार्य पर भारी प्रभाव पड़ा। एंड देयरफॉर द सेकेंड कैटेगरी ऑफ इवोल्यूशन ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, इज द पोस्ट पैंडेमिक डेवलपमेंट विच कुड बी सीन इन द पोस्ट कोविड पीरियड। अतः 2020 के बाद से कोविड महामारी ने लोक प्रशासन की संरचना और कार्य को इतना अधिक प्रभावित किया
कि अब इसके विषयगत विकास को, कि अब इसके विषयगत विकास को एक अन्य श्रेणी में अध्ययन किए जाने की आवश्यकता है, एक अन्य श्रेणी में अध्ययन किए जाने की आवश्यकता है, जिसे हम कोविड महामारी के पश्चात का लोक प्रशासन कह सकते हैं, जिसे हम कोविड महामारी के पश्चात का लोक प्रशासन कह सकते हैं। इन इंडिया, भारत में पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन इवॉल्व्ड, इन इंडिया पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन इवॉल्व्ड एज अ डिसिप्लिन ऑफ स्टडी, एज अ डिसिप्लिन ऑफ स्टडी एज फॉलोज। भारत में लोक प्रशासन का उदयगत विकास निम्नवत हुआ, भारत में लोक प्रशासन का उदयगत विकास निम्नवत हुआ। 1930s, 1930s, इन द एम ए पॉलिटिकल साइंस पेपर ऑफ लखनऊ यूनिवर्सिटी, इन द एम ए पॉलिटिकल साइंस पेपर ऑफ लखनऊ यूनिवर्सिटी, सब्जेक्ट ऑन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन वॉज एडेड, सब्जेक्ट ऑन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन वॉज एडेड। लखनऊ विश्वविद्यालय के राजनीति विज्ञान के परास्नातक पाठ्यक्रम में, राजनीति विज्ञान के परास्नातक पाठ्यक्रम में लोक प्रशासन का एक विषय भी जोड़ा गया। 1937, 1937, 1937, University of Madras introduced for the first time diploma in public administration। मद्रास विश्वविद्यालय ने पहली बार भारत में लोक प्रशासन में डिप्लोमा प्रारंभ किया, लोक प्रशासन में डिप्लोमा प्रारंभ किया। नेक्स्ट, 1949-50, 1949-50, 1949-50, इन द नागपुर यूनिवर्सिटी महाराष्ट्र के नागपुर विश्वविद्यालय में अ फुल फ्लेज्ड एंड अ सेपरेट डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन वॉज क्रिएटेड, अ फुल फ्लेज्ड एंड अ सेपरेट डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन वॉज क्रिएटेड, हेडेड बाय प्रोफेसर एम पी शर्मा। प्रोफेसर एम पी शर्मा की अध्यक्षता में नागपुर विश्वविद्यालय महाराष्ट्र में एक पूर्णकालिक और पृथक लोक प्रशासन विभाग की स्थापना हुई। हेंस प्रोफेसर एम पी शर्मा is known as father of public administration in India. Hence, Professor M.P. Sharma is known as father of public administration in India. अतः Professor M.P. Sharma को भारत में लोक प्रशासन का जनक कहा जाता है। अतः Professor M.P. Sharma को भारत में लोक प्रशासन का जनक कहा जाता है। 1954, 1954, 1954, IIPA, Indian Institute of Public Administration was established in New Delhi, which is the highest academic body of public administration in India. नई दिल्ली में भारतीय लोक प्रशासन संस्थान की स्थापना हुई, जो इस विषय का भारत में सर्वोच्च अकादमिक संस्थान है। नेक्स्ट, 1987, 1987, इन द सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन ऑफ यूपीएससी, संघ लोक सेवा आयोग की सिविल सेवा परीक्षा में
Optional subject of public administration was added. Optional subject of public administration was added. लोक प्रशासन को वैकल्पिक विषय के रूप में जोड़ा गया. लोक प्रशासन को वैकल्पिक विषय के रूप में जोड़ा गया. एंड सिंस देन और तभी से इट इज वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलर एंड सक्सेसफुल ऑप्शनल सब्जेक्ट इन सिविल सर्विसेज. इट इज वन ऑफ द मोस्ट सक्सेसफुल एंड पॉपुलर सब्जेक्ट इन सिविल सर्विसेज. और तभी से ये लोक प्रशासन में एक अत्यंत लोकप्रिय और सफल वैकल्पिक विषय रहा है. और तभी से यह सिविल सेवा में एक अत्यंत लोकप्रिय और सफल वैकल्पिक विषय रहा है. टुडे इन मोर देन 50 यूनिवर्सिटीज अक्रॉस इंडिया आज भारत के 50 से अधिक विश्वविद्यालयों में पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन इज बीइंग टॉट एंड रिसर्चेस बीइंग कंडक्टेड. आज भारत के 50 से अधिक विश्वविद्यालयों में लोक प्रशासन का अध्ययन अध्यापन शोध और अनुसंधान का कार्य हो रहा है. These were the pre-COVID development of public administration in India. भारत में ये कोविड पूर्व लोक प्रशासन का विषयगत विकास रहा है. आफ्टर कोविड, कोविड के पश्चात सेंटर फॉर पॉलिसी रिसर्च इन इंडिया कंडक्टेड अ सर्वे ऑफ आईएएस ऑफिसर्स. भारत में सेंटर फॉर पॉलिसी रिसर्च ने आईएएस अधिकारियों का एक सर्वेक्षण किया. एंड द फर्स्ट केस ऑफ कोविड इन इंडिया वॉज डिटेक्टेड एंड रिपोर्टेड इन जनवरी 2020 एट त्रिशूर इन केरला. भारत में कोविड का पहला मामला जनवरी 2020 में केरल के त्रिशूर में रिपोर्ट किया गया. सिंस देन अब से मोर देन 500 आईएएस ऑफिसर्स वर इन्वॉल्व इन दिस सर्वे. इस सर्वेक्षण में 500 से अधिक आईएएस अधिकारियों को इसमें सम्मिलित किया गया. एंड दिस सर्वे लास्टेड बिटवीन अगस्त सितंबर 2020 टू 7 to 8 months आफ्टर द पैंडेमिक. और इसकी अवधि अगस्त सितंबर 2020 से अगले 7-8 महीनों तक महामारी के दौरान ये सर्वेक्षण किया गया. द फॉलोइंग रिजल्ट्स वर फाउंड इन दिस सर्वे. नंबर वन, पब्लिक ट्रस्ट फेथ एंड कॉन्फिडेंस वॉज शेकन इन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन. लोक प्रशासन में लोगों का विश्वास हिल गया. States almost became paralyzed. राज्य लगभग अपंगता का शिकार हो गए. मेडिकल एंड हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर वॉज क्रम्बुल्ड
स्वास्थ्य और चिकित्सा आधा संरचना बिखर गया, स्वास्थ्य और चिकित्सा की आधा संरचना बिखर गई। एंड पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन वॉज फेल्ड टू चेक, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन वॉज फेल्ड टू चेक द एनोमलीज एंड प्राइस हाइक इन फार्मास्यूटिकल, इन फार्मास्यूटिकल डायग्नोस्टिक टेस्टिंग लेबोरेटरीज, मेडिसिन शॉप्स एंड सप्लाई चेन तथा लोक प्रशासन, औषधि उद्योग, दवाओं की दुकानें, जांच करने वाले डायग्नोस्टिक सेंटर और आपूर्ति श्रृंखला को बनाए रखने में पूरी तरह विफल हो गया। रिपोर्ट ऑफ ऑक्सीजन क्राइसिस, रिपोर्ट ऑफ ऑक्सीजन क्राइसिस, वेंटिलेटर्स एंड लूट ऑफ द प्राइवेट हॉस्पिटल्स वर रिपोर्टेड। ऑक्सीजन संकट, ऑक्सीजन संकट, चिकित्सा बेड की कमी, दवाइयों की कमी और निजी अस्पतालों के लूट के मामले सामने आए। इट वॉज ऑल्सो फाउंड दैट यह भी देखा गया कि इन मेनी प्लेसेस कई जगहों पर ऑफिशियल्स ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन वर हैंड इन ग्लव्स, ऑफिशियल्स ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन वर हैंड इन ग्लव्स विद दीज स्टेक होल्डर्स। लोक प्रशासन के कई अधिकारी और कर्मचारी इस लूट के हिस्से में शामिल पाए गए। टेस्टिंग, ट्रैकिंग, ट्रीटमेंट, द थ्री टीज, टेस्टिंग, ट्रैकिंग, ट्रीटमेंट, द थ्री टीज वर अब्यूज्ड। टेस्टिंग, ट्रैकिंग और ट्रीटमेंट, इनका दुरुपयोग हुआ। माइग्रेंट वर्कर्स हैड टू गो थ्रू ऑर्डियल एंड पेन, माइग्रेंट वर्कर्स हैड टू गो थ्रू ऑर्डियल एंड पेन। प्रवासी श्रमिकों को भारी दुख दर्द और समस्याओं का सामना करना पड़ा। दे वॉक्ड बेयर फूटेड, हंग्री एंड थर्स्टी, वे नंगे पैर भूखे प्यासे चलने को मजबूर हुए। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन फेल्ड टू प्रोवाइड सफिशियंट एंड एडिक्वेट ट्रांसपोर्टेशन टू देम, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन फेल्ड टू प्रोवाइड सफिशियंट एंड एडिक्वेट ट्रांसपोर्टेशन टू देम। लोक प्रशासन उनको पर्याप्त और आवश्यक परिवहन सुविधा उपलब्ध नहीं करा सका। फॉरगेट अबाउट देयर केयर एंड वेलबींग, उनकी देखभाल की तो बात ही छोड़िए। द गवर्नमेंट डिड नॉट हैव द डेटा एज टू हाउ मेनी माइग्रेंट वर्कर्स आर देयर इन इंडिया, द गवर्नमेंट डिड नॉट हैव एनी डेटा एज टू हाउ मेनी माइग्रेंट वर्कर्स आर देयर इन इंडिया। सरकार के पास तो इसकी कोई सूचना या आंकड़ा भी नहीं था कि भारत में प्रवासी श्रमिकों की संख्या क्या है, कि भारत में प्रवासी श्रमिकों की संख्या क्या है। देयरफॉर पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन हैड टू बी रीडिजाइंड, इसलिए लोक प्रशासन की पुनर्संरचना करनी पड़ी, इसलिए लोक प्रशासन की पुनर्संरचना करनी पड़ी। लॉकडाउन वॉज इम्पोज्ड
in an unplanned manner, abruptly, and without taking due precautions. Lockdown ko अनियोजित तरह से लगाया गया और पूर्ण सावधानी भी नहीं बरती गई, विच अफेक्टेड एवरी सेक्शन ऑफ इकोनॉमी एंड सोसाइटी, विच अफेक्टेड एवरी सेक्शन ऑफ इकोनॉमी एंड सोसाइटी, जिसने अर्थव्यवस्था और समाज के हर वर्ग को प्रभावित किया, जिसने अर्थव्यवस्था और समाज के हर वर्ग को प्रभावित किया. Change. Gradually, many case studies and researches were conducted in public administration on these issues. Gradually, many researches and case studies were conducted on public administration in these issues. In public administration on these issues. धीरे धीरे लोक प्रशासन कि इन समस्याओं पर शोध, अध्ययन और अनुसंधान किए गए एंड करेक्टिव मेजर्स वर टेकन तथा सही कदम उठाए गए. एज अ रिजल्ट परिणामतः इन 2022 ड्यूरिंग द थर्ड वेव, 2022 के तीसरे लहर में, this pandemic was not able to create that much of panic and disaster which was seen in the second wave. तीसरी लहर के दौरान कोविड महामारी से वैसा भय आशंका और आघात नहीं पहुंचा जैसा कि दूसरे लहर में हुआ था. बिकॉज इन द मीन वाइल, क्योंकि इस अवधि में, नंबर वन, ऑक्सीजन सप्लाई वॉज रिस्टोर्ड, ऑक्सीजन की आपूर्ति बहाल कर दी गई. नंबर टू, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर वॉज इंप्रूव्ड, स्वास्थ्य अधोसंरचना में सुधार किया गया. थर्ड, डेडिकेटेड कोविड वार्ड्स एंड हॉस्पिटल्स वर एस्टेब्लिश्ड. कोविड महामारी के लिए अलग से समर्पित वार्ड और अस्पताल बना दिए गए. Next, supply chain was maintained, आपूर्ति श्रृंखला को बहाल कर दिया गया. As a result, परिणामतः sector of economy and society gradually went back to normalcy. अर्थव्यवस्था और समाज के क्षेत्र धीरे धीरे सामान्य स्थिति में जा पहुंचे. Next, आत्मनिर्भर भारत प्रोग्राम वॉज लॉन्च्ड. आत्मनिर्भर भारत कार्यक्रम की शुरुआत हुई एंड MSME सेक्टर as well as agriculture sector, तथा MSME क्षेत्र एवं कृषि क्षेत्र were given special boost packages, वो विशेष बूस्टर पैकेज प्रदान किया गया. Next, new model of containment zone was introduced in place of lockdown
इन द इन्फेक्टेड एरियाज संक्रमित प्रभावित क्षेत्रों में लॉकडाउन की जगह पर कंटेनमेंट जोन की योजना बनाई गई। नेक्स्ट, वैक्सीनेशन ड्राइव वॉज लॉन्च्ड एट अ मैसिव स्केल। टीकाकरण अभियान व्यापक स्तर पर चलाया गया। एंड द लास्ट पॉइंट, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ग्रेजुअली लर्नड इट्स लेसंस एंड बिकेम मोर प्रिपेयर्ड टू फेस दिस डिजास्टर। लोक प्रशासन ने धीरे धीरे अपने सबक सीखे और इस आपदा से लड़ने के लिए अपने को तैयार कर लिया और इस आपदा से लड़ने के लिए अपने को तैयार कर लिया। All these developments are going to be the part of the study of public administration. ये सारे विकास का घटनाक्रम लोक प्रशासन में अध्ययन का विषय बनेगा। Which proves that this is सिद्ध होता है कि bureaucracy, which is the child of Industrial Age Revolution, नौकरशाही जो औद्योगिक क्रांति का शिशु है, that doesn't match and suit with the present unprecedented scale of crisis. वह इस प्रकार की अभूतपूर्व और अप्रत्याशित संकट की स्थिति का सामना करने के लिए सक्षम नहीं थी। हेंस हाउ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन हैज टू बी रीस्ट्रक्चर्ड। अतः लोक प्रशासन के पुनर्संरचना की आवश्यकता है। न्यू स्किल सेट्स आर रिक्वायर्ड टू एंटर इनटू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन लोक प्रशासन में आने के लिए नए कौशल समुच्चय की आवश्यकता है। नॉट ओनली Computer and Information Technology, न सिर्फ कंप्यूटर और सूचना प्रौद्योगिकी, rather बल्कि artificial intelligence, कृत्रिम बुद्धिमत्ता, blockchain technology, blockchain प्रौद्योगिकी, बायोटेक्नोलॉजी, जैव प्रौद्योगिकी, ड्रोन प्रौद्योगिकी एंड 5G 6G स्पेक्ट्रम आर नीडेड फॉर इफेक्टिव ऑनलाइन सर्विसेस और 5G तथा 6G स्पेक्ट्रम की आवश्यकता तत्काल है यदि ऑनलाइन सेवाओं में सुधार करना है। नाउ इन द प्री कोविड एरा अब प्री कोविड महामारी के पूर्व जाने के पहले The Oklahoma University report and Homeland Department report, Oklahoma विश्वविद्यालय report और Homeland Department report का अवश्य अध्ययन करना चाहिए,
अवश्य अध्ययन करना चाहिए, which has concluded in their findings, which have concluded in their findings, जिसने अपने निष्कर्ष में ये तथ्य निकाले हैं, that public administration was not able to respond to extreme events all over the world, including America and European countries. लोक प्रशासन अमेरिका और यूरोप सहित सभी देशों में अत्यंत गंभीर और विषम परिस्थितियों के प्रति अनुक्रिया करने में विफल रहा. ICS इंसिडेंट कमांड सिस्टम वॉज नॉट इन प्लेस. इंसिडेंट कमांड प्रणाली पहले से ही स्थापित नहीं थी. देयर वॉज अ हाईली सेंट्रलाइज्ड नेटवर्क ऑफ गवर्नेंस. अभिशासन का अत्यधिक केंद्रीकृत नेटवर्क व्याप्त था. ट्रस्ट एंड पब्लिक कम्युनिकेशन वॉज एब्सोल्यूटली मिसिंग. जनविश्वास और लोक संचार पूरी तरह से अनुपस्थित रहा. पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन कुड नॉट वर्क एज इमरजेंसी मैनेजर्स. लोक प्रशासन आपातकाल का प्रबंधन करने में सफल नहीं रहा. प्री एंड पोस्ट क्वारंटाइन पॉलिसी फेल्योर वॉज सीन एवरीवेयर. क्वारंटाइन पूर्व और पश्चात नीतिगत पक्षाघात की स्थिति पैदा हो गई. एंड देर वॉज अ चेंज इन सोशल एंड ह्यूमन बिहेवियर. तथा सामाजिक और मानव व्यवहार में परिवर्तन आया. तो these were the post-COVID developments. And further, when we have discussed this topic, in the end, we will take up impact of COVID on society, economy, polity, on all aspects at the later stage of this unit. तो हम लोग अब आगे बातचीत करेंगे तो देखेंगे कि COVID का समाज, अर्थव्यवस्था, राजनीति पर क्या व्यापक प्रभाव पड़ा. जब इस व्याख्यान का हम अंत करेंगे तब उस पर आएंगे. नाउ वी विल मूव ऑन टू प्री कोविड डेवलपमेंट. अब हम इसके पहले प्री कोविड, कोविड पूर्व की व्यवस्था पर बातचीत करेंगे. तो आपके कोई शक, कोई सवाल, एनी क्वेश्चंस, एनी डाउट्स, कुछ भी जो आप पूछना चाहें.